सुबक जी, आपका फोन बज रहा है। आप कहां पर हैं? किसी ने आपको तहे दिल से याद कर रहा है सुबक जी। कृपया आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। मिस्टर सुबक जी, प्लीज पिक अप द कॉल। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे। आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए। मिस्टर सुबक जी, प्लीज पिक अप द कॉल।